بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز طلبة وطالبات انسٹیٹیوٹ آف سدرن پنجاب کی طرف سے آپ تمام طلبہ و طالبات کو خوش آمدید. میں اپنی طرف سے اور اپنے شعبہ علوم اسلامیہ کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں, مرحبا کہتا ہوں. عزیز طلبہ, ہمارا سبجیکٹ ہے اجتہادی ریسرچ ان دا ماڈرن ٹائم, یعنی اس میری زبان میں کہیں گے عصر حاضر میں اجتہادی تحقیق, یعنی دور جدید میں اجتہادی تحقیق. ہمارے اس سبجیکٹ کے تین لیکچر ہو چکے, آج ہم شروع کرنے جا رہے ہیں اس سلسلے کا چوتھا لیکچر. میں کچھ نظر ڈال لوں, دو منٹ آپ سے لے لوں اس چیز پر کہ پچھلے تین لیکچر میں کیا کچھ ہو چکا. ہمارا ایک لیکچر تو تعارف پر تھا کہ اس سبجیکٹ کا تعارف کیا تھا, اس پر ہم نے نظر ڈالی تھی اور اسے دیکھا تھا, جاننے کی کوشش کی تھی کہ اس سبجیکٹ میں ہم نے کیا کیا پڑھنا ہے, کیا کیا چیز سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. پھر اس کے بعد ہمارے دو لیکچر ہو چکے ہیں اجتہاد پر. اجتہاد کے موضوع پر دو لیکچر ہوئے, جس میں ہم نے اجتہاد کا معنی مفہوم تو مختصر طور پر دیکھا, لیکن اس کے بعد ہم نے زیادہ جو تفصیل سے جس چیز کو سمجھا اور جاننے کی کوشش کی وہ تھی کہ عصر حاضر میں اجتہاد کی ضرورت و عدم ضرورت, اجازت و عدم اجازت کے حوالے سے ایک بحث تھی کہ اجتہاد کرنے والے کے لیے اوصاف اور اہلیت اور قابلیت کیا ہے. اسی سے بھی پتہ چلتا تھا کہ یہ اوصاف, یہ قابلیت, یہ صلاحیت, یہ شرائط عصر حاضر کے کسی مجتہد میں پائی جا رہی ہیں کہ نہیں, کسی عالم اور فقی میں پائی جا رہی ہے کہ نہیں, اگر پائی جا رہی ہے تو وہ کس درجے کی ہے. تو اسی تناسب سے پھر جو مجتہدین کی اقسام تھی ان اقسام کو ہم نے دیکھا, اور اس بات کو ہم نے واضح کیا تھا کہ عصر حاضر میں اگر اجتہاد کی ضرورت ہے تو وہ کس درجے کے اجتہاد کی ہے, اور کون مجتہد, کس درجے کا مجتہد, کس حیثیت کا مجتہد اس طرح کے اجتہاد میں اپنی خدمات سر انجام دے سکتا ہے, اور کہاں اجتہاد کی اجازت نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. اس کے علاوہ ہم نے بات کی تھی طرز حکومت پر. پچھلا جو لیکچر تھا وہ تھا سیاسی مسائل. سیاسی مسائل میں سب سے اہم ترین اور پہلا جو عنوان ہے وہ ہے حکومت. تو پچھلے لیکچر میں ہم نے بات کی تھی حکومت پر, مطلقاً حکومت پر, کہ حکومت کا معنی اور مفہوم کیا ہے, اور حکومت کی ضرورت اور اہمیت کیا ہے, حکومت اور سلطنت کا قیام کیوں ضروری ہے اس بات کو جاننا تھا, اور وہ حکومت کے جو مقاصد اور اغراض ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں یا کیا ہونے چاہیے, وہ ہم نے اس پر بحث کی تھی. اور اس کے علاوہ یہ کی تھی کہ آج فی زمانہ کتنی طرز کی حکومت چل رہی ہیں پوری دنیا میں, اور خاص طور پر یہ جو طرز حکومت کی بات تھی وہ اس نقطہ نظر سے تھی کہ کیا جمہوریت ہے یا ملوکیت ہے, یہ فوجداری نظام ہے, اور اس پر بات ہوئی تھی اور بتایا تھا کہ جمہوریت بھی دو طرح کی ہے, بعض ہے وزارتی نظام اور ایک ہے صدارتی نظام, اس پر بات ہوئی تھی. تو الغرض یہ جو بات تھی یہ تھی مطلقاً حکومت کے حوالے سے. آج ہم شروع کرنے جا رہے ہیں اسلامی طرز حکومت. آج ہم بات کریں گے اسلامی طرز حکومت پر, اور اسلامی طرز حکومت میں اسلامی حکومت کا نظریہ کیا ہے اسے ہم دیکھیں گے, کہ اسلامی حکومت کا نظریہ کیا ہے, یعنی کیا مطلب کہ اسلام کی نظر میں حکومت کا صحیح تصور کیا ہے, اسلام کس نظر سے دیکھتا ہے اور ہدایت دیتا ہے کہ حکومت ایسی ہونی چاہیے. یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ قرآن و سنت کی روشنی میں, یا کہہ لو کہ قرآن اسلام کی طرف سے کوئی ایسا واضح طرز حکومت موجود نہیں ہے کہ حکومت کے قیام کی یہ صورتیں ہوں اور حکومت اس طرز کی قائم ہو.
इस तरह से कैम होने से मुराद ये है कि जो हुकूमत के तमाम इंतज़ामी उमूर है उस हवाले से और तर्ज़ हुकूमत के हवाले से, इंतज़ामी और तर्ज़ हुकूमत के हवाले से इस्लाम ने कोई वाज़े हुक्म जारी नहीं किया। मतलब इस बात का यह है कि इस्लाम ने ये जमहूरियत या मुलूकियत या फौजदारी निज़ाम इसमें से किसी एक को मुतलक नहीं कहा वाज़े तौर पर कि इनमें से कौन सा तर्ज इख्तियार किया जाए, कौन सा तर्ज इख्तियार किया जाए, बल्कि हम इस्लाम के शुरू के जो अदवार हैं यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से रुखसत हो गए, सहाबा किराम का जो दौर आया तो उसमें भी हम मुख्तलिफ तर्ज देखते हैं हुकूमत के। मतलब कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जब खिलाफत कायम हुई और उनकी हुकूमत बनी उसका तर्ज और था, वो और तरह से कायम हुई थी। फिर हज़रत अबू बकर ने हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नामज़द किया था और वो तर्ज और था। फिर हज़रत उमर फारूक ने बात आप जाते हुए एक कमेटी बनाई थी, एक यानी मजलिस से मुशावरत बनाई थी, उन मुशावरत से हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतखाब हुआ था, वो तर्ज और था। और फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो तर्ज इंतखाब था वो बाकी तीनों से बिल्कुल ही मुख्तलिफ था। बाकी तीन की तो आपस में कुछ मुनासिबत भी थी लेकिन हज़रत अली का बिल्कुल मुख्तलिफ था। अलगर्ज ये चारों मुख्तलिफ, फिर उसके बाद हज़रत अमीर मुआविया, बल्कि उससे पहले हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो खिलाफत कायम हुई और उनकी हुकूमत बनी वो भी बिल्कुल मुख्तलिफ। तो ये मुख्तलिफ उन अनवा और मुख्तलिफ उन तर्ज हमें ये मिसालें तारीख में मिलती हैं। इससे ये पता चलता है कि इस्लाम ने तर्ज हुकूमत के हुकूमत कैसे कायम हो वो कोई वाज़े इस उस पर कुछ वाज़े हुक्म जारी नहीं किया। अलबत्ता इस्लाम ने ये ज़रूर कहा है कि ये जो हुकूमत हो इन हुकूमत के अनासर तरकीबी क्या हों या हुकूमत किन सुतूनों पर खड़ी हो, ये ज़रूर बताया है कि हुकूमत किन सुतूनों पर खड़ी हो। उसमें जो सबसे पहला है हुक्म, वो सबसे अहम तरीन चीज़ या पहला सुतून हो किसी भी हुकूमत का इस्लाम की नज़र में, वो हुकूमत का पहला सुतून वो हो कि वो हुकूमत दीन कायम करने वाली हो। उस हुकूमत का असल मकसद, बुनियादी मकसद और अहम तरीन मकसद दीन का क़याम हो। क्या हो? दीन का क़याम हो। ठीक, बात समझ आ गई। दूसरे नंबर पर अदल करना। हुकूमत का दूसरा अहम तरीन सुतून वो होना चाहिए इस्लाम के नज़र में अदल, के अदल हो, इंसाफ हो, अदल और इंसाफ हो। इस्लाम ये कहता है कि हुकूमत इस तरह की कायम हो कि वहाँ अमीर और गरीब का कोई फ़र्क ना हो, वहाँ पर बर्तरी के मेयार वो हो जो कुरान करीम ने बयान किया है, लोगों के एतबार से बर्तरी का कोई मेयार नहीं है। तीसरा नंबर है नेकी का फ़रोग और बुराई का इंसदाद, यानी अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का जो एक तसव्वुर है वो तसव्वुर अपने मुकम्मल हुदूद के साथ उसका क़याम हो। ठीक है, नेकी का फ़रोग हो, हर वो उसकी कानून साजी, दस्तूर साजी और उसका किरदार हुकूमत का वो इस तरह का हो कि उससे नेकी को फ़रोग मिले और बुराई का इंसदाद हो। चौथी चीज़ यानी चौथा सुतून हुकूमत का क्या होना चाहिए इस्लाम की नज़र में, वो है कानून की बालादस्ती, वो है कानून की बालादस्ती। कानून की बालादस्ती में मसलन हम ये भी कह सकते हैं कि जो कानून वाज़े तौर पर कुरान सुन्नत के कानून है वो तो लाजमी है ही हैं, लेकिन वो कानून जो माशरती तौर पर हुकूमत ने कायम किए हों, लागू किए हों, वो हमारी रिफाए आमा की बेहतरी के लिए, वो भी कानून जो भी इस तरह का कानून होगा उस कानून की बालादस्ती ज़रूरी है और उस कानून की पासदारी ज़रूरी है। ठीक है,
ये हुकूमत के अहम स्तूनों में से एक स्तून है। उसके बाद है आज़ादी। आज़ादी से मुराद ये है कि अवामुन्नास को अपने रहन सहन में, अपने खाने पीने में, अपने कारोबार में और ख़ास तौर पर अपनी मज़हब की अदायगी में, अपनी मज़हबी इबादात और मज़हबी रसूमात में आज़ादी हासिल हो। ठीक, उन्हें आज़ादी हासिल हो। फिर एक अहम तरीन सुतून वो है रिफाए आमा, के हुकूमत के ऊपर फ़र्ज़ है कि वो अपनी हुकूमत को इस अंदाज से चलाए और कायम करे कि जो रिफाए आमा की जो जो ज़रूरियात और जो चीज़ें हैं उनको सामने रखे, यानी अवामुन्नास की फलाह व बहबूद के लिए, अवामुन्नास की फलाह व बहबूद और तरक्की, फलाह व बहबूद भी और तरक्की भी। ज़ाहिर है कि ये रिफाए आमा में ही वहाँ उस मुल्क की तरक्की भी इसी में ही आएगी, वरना रिफाए आमा का मफहूम पूरी तरह अदा नहीं होगा। तो तरक्की भी हो और फलाह बहबूद के जितने भी वो हों, किरदार हों, जिस अंदाज से भी हो, वो पूरे के पूरे अदा किए जाएं। मसलन इसी में आ जाएगा वो तालीम है, मेडिकल है, और लोगों के लिए जो उनकी ज़रूरियात की अशिया है उनकी रसाई उन तक आसानी से हो, जो उनके मसाइल हैं वो उनको वो मसाइल उनके से दूर होने के लिए आपने इस तरह का वो एक तसव्वुर कायम किया हो, यानी आप लोग आवाम के जो मसाइल हैं उन मसाइल को ख़त्म करने के लिए जैसे इदारे होते हैं कि इदारों का क़याम हो, इंतज़ामी उमूर उनके हवाले से मुकम्मल हो, ये मुराद है। उसके बाद है अमीर की शरायत और औसाफ़। ये एक अलग से टॉपिक है। इस्लाम की नज़र में हुकूमत किन स्तूनों पर कायम हो, वो यही चीज़ें थी जो मैंने बयान कर दी। अगर इसके अलावा कुछ और चीज़ें आएंगी तो वो इन्हीं में आ जाएंगी। जैसे बहुत सारी है ना, आम तौर पर कहा जाता है कि ये ज़रूरी है कि जान माल और इज्जत का तहफ़ुज़ हो, तो जान माल और इज्जत का तहफ़ुज़ इसी में ही आएगा कि यानी अदल कायम है तो जान का तहफ़ुज़ भी आ गया, नेकी का फ़रोग़ और बुराई का इंसदाद है तो इसी में भी माल इज्जत और माल आ जाएगी, कानून की बालादस्ती में इज्जत और माल आ जाएगा, ये वो सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। बाकी रफाए आमा में मैंने बता दिया कि तालीम भी आएगा इसी में, तिब यानी मेडिकल भी आएगा इसी में, और तरक्की भी आएगी, ख्वा वो सनाती तरक्की हो, वह अखलाकी तरक्की हो, वो माशरती तरक्की हो, जैसे भी तरक्की हो। अगला टॉपिक है अमीर की शराइत और औसाफ़, कि अमीर कैसा होना चाहिए। इस्लाम ये कहता है कि ये ज़रूरी है जो भी इस्लामी मुमलिकत हो, इस्लामी सल्तनत हो, इस्लामी मुल्क हो, उसका जो अमीर हो वो सबसे पहले लाजमी तौर पर जो शर्त है वो मुसलमान हो। वो क्या हो? मुसलमान हो। उसके अलावा आकिल और बालिग होने की शर्त तो बुनियादी तौर पर है ही है, और उसके अलावा ये भी है कि वो जुर्रतमंद हो, वो बहादुर हो, और वो अपने किरदार का साफ हो, और वो अकलन और वो अपने यानी हम असर में अपने हसर में हम असर में वो अक्ल व दानिश के एतबार से फाइक हो, अपने हम असर में अक्ल व दानिश के एतबार से फाइक हो, उनसे बुलंद हो, उनसे बुलंदतर हो। ये अमीर की शरारत है। इस पर मज़ीद तफसील से भी बात हो सकती है, इस पर हम क्लास में तफसील से बात करेंगे। ये अगली एक चीज़ है कि दस्तूर और कानून में फ़र्क, पता नहीं पिछले लेक्चर में मैंने किया ही नहीं किया, तो मैंने सोचा मैं यहाँ दोबारा करता जाऊँ। दस्तूर किसे कहते हैं और कानून किसे कहते हैं? निज़ाम हुक्मरानी और बुनियादी उसूलों का नाम दस्तूर है। ठीक है कि इस्लाम का पाकिस्तान का दस्तूर क्या है, कि वहाँ पर हुक्मरानी का निज़ाम कैसा होगा, कौन कौन सा होगा, और उसके बुनियादी उसूल क्या होंगे, इन उसूलों का और इन निज़ाम का तय किया जाने का नाम क्या है? दस्तूर है। और तर्ज हुकूमत और उसकी अमारत और वजारत की शरायत, उसके उन वजारतों और अमारत के जो मुतल्लका फ़राइज़ होंगे उनका वजाहत, और इंतज़ामी शोबों के मुतल्लक अहकामात का नाम, इन सारी चीज़ों का नाम क्या है? कानून है। इस चीज़ का नाम कानून है। ठीक होगी बात। तो ये था आज का हमारा लेक्चर।
जो अभी आपके सामने मैंने रखा है, और ख़ास तौर पर इसमें हमने इस पर बात की है कि इस्लाम की नज़र में हुकूमत किन सुतूनों पर कायम हो, और आगे हम चलेंगे इंशा अल्लाह पार्लियामेंट के इख्तियारात को देखेंगे और इसमें हुकूमत के हवाले से औरत की जो हैसियत है अगले लेक्चर में उस पर हम बात करेंगे इंशा अल्लाह ताला। मुझे इजाज़त दें, आज के लिए इतना काफ़ी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।